नमस्कार मित्रों, आपका स्वागत है। आजकल रंगों की चर्चा बहुत चल रही है। इस चर्चा से हमारे कविराज भी रंग में आ गए और आपके लिए यह रंग बिरंगी व्यंग्य कविता लाए हैं जो हमारे भूत और वर्तमान को बताती हैं। भविष्य तो आपके हाथ में है ही। एक बात और, इस कविता का केवल यथार्थ से एवं हमारे इतिहास से संबंध है। राजनीति और फिल्मों से कोई संबंध नहीं है। हाँ, आप जोड़ना चाहें तो जोड़ सकते हैं। आपसे निवेदन है कि कविता को कृपया पूरी सुनिए, तभी आप आनंद ले पाएंगे। प्रस्तुत है कविता हमारे रंग। सुनिए, सुनाते हैं हमारे इतिहास के कुछ रंग बिरंगे अध्याय बताते हैं। हमारा वन एक समय हरा भरा था। फिर कुछ लाल मुंह के बंदर व्यापारी बन आए, हमारी फूट से लाभ उठाया। हर ली स्वतंत्रता हमारे वन की, शताब्दियों तक अपना राज चलाया। वन के प्राणियों ने मिलजुल कर जब तब उनका विरोध किया। समय लगा पर जैसे तैसे उनको भगा दिया। इस स्वतंत्रता यज्ञ में बलिदान तो कईयों ने दिया था, पर भुला दिए गए, इतिहास से मिटा दिए गए, क्योंकि कुछ प्राणी सभी को हटाकर आगे आ गए। यह सफ़ेद कलगी वाले प्राणी थे जो वनवासियों के सिरमौर बन गए। वो सफ़ेद से सतरंगी मोर बन गए। बंदर तो चले गए, जो करना था कर गए। कोई प्रतिद्वंदी न था, अब सत्ता में सतरंगी मोर थे। वन के प्राणी मोरों पर मुग्ध थे, इधर मोर भी आत्ममुग्ध थे। मोर तो मोर ही थे, पहली बार नाच रहे थे। जरा सी फुहारों पर नाचने लगते, अपने भूतकाल को बांचने लगते। इनको पता था या नहीं, पर नाचते नाचते इनके कुछ रंग छूट रहे थे। फिर भी ये मोर वंस मोर पे वंस मोर हो रहे थे। इस बीच कुछ सतरंगी इनसे अलग होने लगे। रंगवाने की सुविधा सियार को है ना, इसीलिए वे मोर से सियार बनने लगे। इन सियारों ने अपने जैसे ही प्राणियों को और मिला लिया, अपना भिन्न टोला बना लिया। सारे सियार भिन्न भिन्न रंगों में रंग गए, इधर उधर कई प्रांतों में बस गए। फिर कुछ अच्छा भी हुआ और कुछ बुरा भी हुआ। जो भी कहें, एक समय ऐसा आया, प्राणियों ने सारे मोरों को भुला दिया, उड़ा दिए मोरों के रंग, सत्ता में इन रंगे सियारों को ला दिया। सतरंगी मोर नो मोर हो गए। तब सियार अपना राज चलाने लगे, प्राणियों को अच्छा बुरा बताने लगे। किंतु मोर भी पुराने थे, सयाने थे। इन्होंने अपने रंगों में कुछ सियारों को रंग दिया, प्राणियों को लुभाया, अपना रंग दिखाया, सत्ता को हथियाया। पर परिवर्तन होते ही हैं। फिर परिवर्तन आया। मोर और रंगे सियारों की चौकड़ी चले गई। अटल समय आया, पर स्वार्थी सियारों ने टिकने न दिया। पुनः एक अध्याय समाप्त हुआ। शनय शनय परिवर्तन होने लगे, अच्छे कटने लगे, बुरे उगने लगे। सियार प्राणियों की चिंता छोड़ अपनी गुफाएं चोरी चोरी भरने लगे। यह सब देखकर मोर भी अपनी चालें चलने लगे, पुराने सियारों से गठबंधन करने लगे। इधर कुछ और नए सियार उछल रहे थे, सत्ता सुंदरी की चाह में मचल रहे थे। ये सियार नए पांसे फेंकने लगे, वन को नए रंगों से रंगने लगे। इतिहास साक्षी है, नए मुद्दे नए समीकरण छा गए। हरा नीला पीला गुलाबी कई रंग आ गए। प्राणी पुराने रंग पुराने ढंग देख देख उगता गए थे। नए रंग देख मुग्ध हो गए। नई आशाएं जगी तो इन नए सियारों की चल पड़ी।
वो सुन लिए गए, प्राणियों द्वारा चुन लिए गए। चुनाव होते रहे, रंग आते रहे, रंग जाते रहे, समीकरण बदलते रहे, पर व्यवस्था न बदली, वन की अवस्था न बदली। कभी एक रंगी बैठ जाते, तीन रंगी हट जाते, कहीं पीले आ जाते, कहीं लाल आ जाते, ये जाते तो वो आ जाते, जो भी आते स्वयं को ही सुरंगा बताते। अब वन के प्राणी दुखी हो गए थे, इतने सारे रंग देख भ्रमित हो गए थे। वो अलग अलग स्थानों से अलग अलग रंग के सियार चुनने लगे। सियार भी सियार थे, रंगे हुए थे, चतुर थे, केंद्र में जाने को, सत्ता पाने को, तिकड़म भिड़ाई बहुमत बनाया, नीले में हरा मिलाया, हरे में लाल मिलाया, इसको लुभाया, उसको ललचाया, जैसे तैसे अपना रंग जमाया, कुल मिलाकर भैया सभी ने मिल बांट कर खाया। कई अवसरों पर आर्थिक कारणों से ये रंगे सियार इधर से उधर, उधर से इधर आने जाने लगे, अपने रंग बार बार बदलने लगे। स्थिति यह हो गई कि वन के प्राणियों को सारे सियार एक जैसे लगने लगे। रंग पर रंग इतने चढ़ गए कि सारे रंग बदरंग होने लगे। वन भगवान भरोसे था, सारे प्राणी परेशान थे, चिल्ला रहे थे, हैरान थे। रंगे सियार तो सुनते ही न थे, वे तो सत्ता सत्ता खेल रहे थे। चार बढ़ाते, दो घटाते, इसे मिलाते, उसे हटाते, कहीं कोई जम जाता, उस पर चिल्लाते, उसे हिलाते। हरा भरा वन सूख रहा था, बुरा हाल हो गया था। बिल्लियाँ ले रही थी चूहों से रिश्वत, चौकीदार का चोरों से डरना आम हो गया था। धन का था बोलबाला, सेवा नहीं रही राजनीति, व्यापार हो गया था। नित नए कांड, नित नए भ्रष्टाचार, फूहड़ता भरा राजनीतिक कैबरे और सत्ता से प्यार देख देख वन के प्राणी दुखी हो गए। फिर प्रभु ने अवसर दिया, प्राणियों ने निर्णय लिया, कुछ ऐसा ऐतिहासिक किया, सियारों के रंग में भंग कर दिया। एक सिंह को शासन का अवसर दे दिया। अब स्थिति यह है बंधुओं, यह बात रंगे सियारों को रास नहीं आ रही। वह तिल मिला रहे हैं, अपना अपना मेला लगा रहे हैं, तिल का ताड़ बना रहे हैं, चिल्लाकर 100 बार झूठ को सच बना रहे हैं। कुछ तो अपने रंग को अच्छा, दूसरे रंगों को बेशर्म बता रहे हैं। रंग तो बेशर्म नहीं होते, किंतु कौन बेशर्म यह बताते हैं। अपना असली रंग छिपाने को, जनता को भरमाने को जो दूजा रंग चढ़ाते हैं, वही रंगे सियार बेशर्म कहते हैं। आप चाहे कोई भी हों, कहीं भी हों, चाहे जिस रंग के हों, बाहरी रंग ना देखें, रंग की परतों में छिपे हुए वास्तविक रंग को जानें। काला है या सफ़ेद पहचाने। इन रंगे सियारों की छल भरी बातें न सुने, मन की बात सुने, समझें और गुने। रंगे सियारों को अवसर न दें, हमारे वन को हरा भरा ही रहने दें। आपको ये चुनना, उसी रंग को चुने जिस रंग पर कोई रंग चढ़ा न हो, जो रंग जैसा है वही दिखता हो, जो रंग जग में भारत का मान बढ़ाता हो, जो रंग प्रगति और सत्य सनातन बतलाता हो, जो रंग देश प्रेम सिखाता, भ्रष्टाचार मिटाता हो, उसी रंग को, केवल एक ही रंग को, शुद्ध भारतीय रंग को चुनें, शुद्ध भारतीय रंग को चुनें। तो यह था रंगों का इतिहास। आशा है आपको यह कविता पसंद आई होगी। इसी प्रकार की अन्य कहानियों एवं हास्य व्यंग्य की कविताओं का आनंद लेने के लिए कृपया इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए। अपना अमूल्य समय देने के लिए आभार। पुनः भेंट होगी। धन्यवाद।